काफ़ी इम्यून सिस्टम वीक होना और जो लाइफस्टाइल है उसमें काफ़ी रेगुलर लाइफस्टाइल था, नींद अच्छे से नहीं आती थी, काफ़ी स्ट्रेस हो रहा था। और मैंने काफ़ी एलोपैथिक दवाइयाँ ली थी क्योंकि मुझे क्रॉनिक कफ रहता था उस वजह से। तो वो दवाइयों के जो रिएक्शंस कह सकते हैं, उस वजह से मेरी इम्यूनिटी बहुत वीक हो गई थी और डाइजेस्टिव सिस्टम भी काफ़ी वीक था। और भी कारण थे। तो मैंने गूगल पे देखा कि हेयर फॉल क्लिनिक का क्या है, क्योंकि सबसे पहला जो प्रॉब्लम होता है यंग एज में कि आपका हेयर फॉल हो जाए, तो आप सबसे पहले उसके लिए ज़्यादा कंसर्न हो जाते हो और भी आपका स्ट्रेस बढ़ जाता है। तो मैंने वो देखा गूगल पे, तो मुझे ये मना क्लिनिक का एड्रेस मिला और मैं यहाँ पे आया। तो मैम ने काफ़ी जो दवाइयाँ दी, मुझे आश्चर्य हुआ कि मेरे 7 दिन के अंदर जो जो चीज़ मैंने कई डॉक्टर्स को दिखाया और वो डॉक्टर्स ने बोला था तुम्हारी एलर्जी है वो कभी नहीं जाएगी, लाइफ लॉन्ग दवा लेना पड़ेगा कफ कोल्ड के लिए, वो दवा से मुझे 7 दिन के अंदर मुझे इतना बेनिफिट हुआ कि मैं कह नहीं सकता हूँ। और आज ये जो मेरा जो ये सीज़न है, जो कफ कोल्ड की सीज़न है, ये पहला ऐसा साल होगा जिसमें मैंने कोई एलोपैथी दवा नहीं लिया है और काफ़ी बेनिफिट्स और भी हो रहे हैं। मेरी एपेटाइट बहुत अच्छी हो गई है और बस मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा मैम को कि आप जो काम कर रही हैं वो और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिलता रहे। सो आई हाईली रिकमेंड मना क्लिनिक। थैंक यू।